Hello students, I hope you are doing well in your studies. In last lecture, we had studied about the nomenclature and the types of alcohol and the difference between alcohol and phenol. Now, today I am taking first of all the structures of alcohol and phenol, means structures of the functional groups. So first is structure of alcohol. Suppose here we are taking methanol. In methanol, carbon has single bonds, so that one bond and another bond are on the plane, and two bonds will be, this one will be inside the plane and this will be outside the plane. So this is the method to describe the normal bond, normal 3D structure into two dimension. It can be written like this also. Okay. In the structure of alcoholic group, oxygen contains two lone pairs. Now, here the bond angle is 108.9 degree. See, this carbon atom contains sp3 hybridization. This carbon has also sp3 hybridization. Okay, but due to the repulsive force of the non-bonding electron pair, see, let us see how any oxygen atom, when it makes two bonds, then how it contains two lone pairs. See, it's so simple. Whenever oxygen makes two bonds, here the electronic configuration of oxygen, that is 2s2 and 2p4. Now this oxygen makes two bonds, so it contains two lone pairs. तो ये जो four electrons है ना, ये हमने यहाँ पे indicate किए हैं. Okay? These are known as the lone pairs. Lone pairs मतलब non-bonding electron pairs. और according to VSBR theory, here bond angle is quite different than regular hybridized orbitals. तो sp3 hybridized orbital होती है, तो bond angle होना चाहिए 109 degree 28 minutes, that is almost 109.5 degree, but here it is 108.9 degree, and due to the repulsive force of the bonding electron pairs, this one and these non-bonding electron pairs, so due to the repulsive force, here bond angle is different. Here carbon and oxygen both have sp3 hybridization. Here carbon oxygen and oxygen hydrogen both are sigma type of bonds. चलो ये तो पता होगा, whenever hybridized orbitals are combined together, sigma bonds are formed, and when unhybridized orbitals are combined together to give a pi type of bond, pi bond. Next is structure of phenol. Phenol में benzene ring होगी, बताया मैं. So whenever oxygen of alcoholic group is attached to the benzene ring, so at that time such compounds are known as phenolic compound. Here also oxygen contains two lone pairs, and due to repulsive force, here also bond angle is different and it is 109 degree. Okay, next.
कार्बन इज ऑफ बेंजीन रिंग, सो इट कंटेन्स sp2 हाइब्रिडाइजेशन. एंड ऑक्सीजन हैज sp3 हाइब्रिडाइजेशन. हियर ऑल्सो कार्बन ऑक्सीजन ऑक्सीजन हाइड्रोजन ऑल आर सिग्मा टाइप ऑफ बॉन्ड्स. ओके सो दिस कार्बन ऑक्सीजन एंड ऑक्सीजन हाइड्रोजन ऑल आर सिग्मा टाइप ऑफ बॉन्ड्स. ओके सो दीज आर द स्ट्रक्चर्स ऑफ अल्कोहलिक एंड फिनोलिक ग्रुप. ओके तो चलो बच्चों अब हम देखते हैं प्रिपेरेशन ऑफ अल्कोहल. अल्कोहल प्रिपेयर किए से जाते हैं तो बहुत सारे मेथड्स है उसकी. फर्स्ट वी आर टेकिंग फ्रॉम अल्किन्स. चलो अल्किन में से कैसे बनते हैं तो उसमें भी दो मेथड्स है. फर्स्ट मेथड इज बाय एसिड कैटलाइज्ड हाइड्रेशन. ओके बाय एसिड कैटलाइज्ड हाइड्रेशन. चलो तो अब ये पढ़ते हैं अभी हम. तो होता क्या है इसमें कि अल्किन मींस कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड. तो कोई भी हम अल्किन ले सकते हैं यहां पे. ये रिएक्ट करता है वाटर के साथ इन प्रेजेंस ऑफ एच प्लस. ओके अब होगा क्या तो सिंपल यहां पे ये बॉन्ड ब्रेक होगा. द डबल बॉन्ड जब भी होता है तो एक सिग्मा एक पाई होता है तो जनरली पाई बॉन्ड्स आर वीकर देन सिग्मा. तो यहां पे पाई बॉन्ड ब्रेक होगा और ब्रेक होने के बाद H2O में दो कंपोनेंट्स है. कौन कौन से वी नो वेरी वेल एच प्लस एंड OH माइनस. तो एक जगह पे हाइड्रोजन आएगा दूसरी जगह पे OH आएगा. तो हमें यहां पे कंपाउंड क्या मिलता है यहां पे H यहां पे OH. ओके एग्जांपल्स देखते हैं इसके. सपोज मैंने इथीन लिया H प्लस H2O. सो जनरली दिस रिएक्शन इज रिवर्सिबल. ओके तो यहां पे क्या होगा ये बॉन्ड ब्रेक होगा. एक जगह पे हाइड्रोजन दूसरी जगह पे OH. तो सपोज हमने CH2 था एक हाइड्रोजन ऐड किया तो CH3 देन CH2 और उसके साथ OH. तो नीचे की जगह पे हमने साइड में लिख दिया. सो दिस इज इथेनॉल. दस फ्रॉम इथिन वी विल गेट इथेनॉल. सिंपल. सिमिलरली अब आप ही बताओ अगर हमने प्रोपीन लिया है तो क्या होगा. तो सिंपल यहां पे भी एक बॉन्ड ब्रेक होगा. अब हम सिंपल से बात बोले तो यहां पे टोटल दो पॉसिबिलिटीज हैं. चलो अगेन H2O में दो कंपोनेंट्स H प्लस एंड OH माइनस. तो अगर यहां पे H आएगा और यहां पे OH आएगा तो थ्री कार्बन एटम्स लास्ट पे OH. तो मतलब OH कंटेनिंग कार्बन को फर्स्ट नंबर तो प्रोपेन वन ऑल मिलेगा. और अगर हमने OH मिडल पे और H यहां पे रखा तो प्रोपेन टू ऑल मिलेगा. चलो देखते हैं कैसे मिलता है. चलो अब हम यहां पे पॉसिबिलिटी ले रहे हैं कौन सी कि H यहां पे और OH यहां पे. ओके तो मिलेगा क्या CH3 CH CH2 इतना तो था ही. यहां पे एक H आया और यहां पे OH आया तो हमें मिलेगा प्रोपेन वन ऑल. और अगर हमने CH3 CH CH अब देखो ध्यान से अगर मैंने यहां पे OH रखा और H यहां पे रखा तो क्या होगा. तो फिर इसकी रिएक्शन में यहां पे लिख रहा हूं. चलो तो फिर यहां पे OH और यहां पे H
तो हमें मिलेगा प्रोपेन टूऑल, ओके। तो दोनों में से कौन सी प्रोडक्ट मिलेगी, प्रोपेन वनॉल या प्रोपेन टूऑल? तो अकॉर्डिंग टू मार्कोनिकोव रूल, इलेवेंथ में, 13 चैप्टर में आया है कि जो नेगेटिव पार्ट है ना, इट इज अटैच्ड टू द कार्बन एटम व्हिच कंटेन्स लेस नंबर ऑफ हाइड्रोजन एटम्स। मतलब ये OH उस कार्बन पे अटैच होगा जिस कार्बन के ऊपर कम हाइड्रोजन एटम्स है, दैट इज मिडल। मतलब ये हमें नहीं मिलती है और ये प्रोडक्ट हमें मिलेगी। सो फाइनल प्रोडक्ट क्या हुई, चलो फिर से एक बार लिख देते हैं, इसके ऊपर ओवरराइट कर देते हैं, CH3 CH CH3 और नीचे OH, और इसका नाम है प्रोपेन टूऑल। तो हमें ये प्रोडक्ट मिलेगी। नाउ वी आर टेकिंग द मैकेनिज्म ऑफ दिस एसिड कैटलाइज्ड हाइड्रेशन। चलो अब इसका मैकेनिज्म देखते हैं। इट्स मैकेनिज्म इज डिवाइडेड इनटू टोटल 3 स्टेप्स। चलो स्टेप नंबर वन, हर एक स्टेप का नाम है, तो कैसे मिलेगा ये, तो इस स्टेप में होगा क्या, तो पहले देखो H2O था, H प्लस से कंबाइन होगा, H प्लस विच इज यूज एज अ कैटलिस्ट एंड H2 एज अ रिएजेंट, सो वी आर गेटिंग H3O प्लस। एंड देन कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड इथिन, इट इज इन नाउ कॉन्टेक्ट विथ दिस H3O प्लस। अब क्या होगा, यहां पे ये बॉन्ड ब्रेक हो रहा है, ओके? और फिर होगा क्या कि जब भी ये बॉन्ड ब्रेक होगा तो ये जो पैर है ये शिफ्ट होगी आइदर इस कार्बन के ऊपर या तो फिर इस कार्बन। चलो ये पैर शिफ्ट हो रही है यहां पे, इस कार्बन के ऊपर शिफ्ट हो रही है, तो ये नेगेटिव होगा ये पॉजिटिव होगा। अब यहां पे ये हाइड्रोजन वो आ रहा है नेगेटिव साइड, क्योंकि ये बॉन्ड ब्रेक होगा, ऑक्सीजन इज मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव, तो ये पैर दोनों फिर ऑक्सीजन के पास रह जाएगी और ये हाइड्रोजन नेगेटिव चार्ज के ऊपर अट्रैक्ट करेगा, तो बनेगा क्या, कार्बन डैश कार्बन, यहां पे एच आएगा और फिर यहां पे पॉजिटिव चार्ज मिलेगा। सो दिस स्टेप इज नोन एज प्रोटोनेशन ऑफ अल्किन बिकॉज प्रोटोन इज एडेड इनटू इट एंड कार्बो फॉर्मेशन ऑफ कार्बोकेटायन। तो यहां पे हम बोलेंगे फॉर्मेशन ऑफ कार्बोकेटायन इस स्टेप का नाम। ओके, दिस वन इज नोन एज फॉर्मेशन ऑफ कार्बोकेटायन। स्टेप नंबर टू, सेकेंड स्टेप में न्यूक्लियोफिलिक अटैक होगा, ऑन कार्बोकेटायन। अटैक वर्ड एक्चुअली क्या है कि दोनों के बीच में रिएक्शन होगी। देखो कैसे, यहां पे हमें फाइनली मिला पॉजिटिव और यहां पे एच। अब इसकी रिएक्शन होगी वो H2O के साथ, क्योंकि ये H निकल गया तो ये क्या मिला हमें, अगेन H2O यही मिलेगा। एंड वी नो दैट ऑक्सीजन कंटेन्स टू लोन पेयर्स, वो मैंने पहले भी सिखा दिया था आपको। तो अब क्या होगा, ये जो पॉजिटिव चार्ज है ना, ये इलेक्ट्रॉन के ऊपर, मतलब ऑक्सीजन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो उसके साइड वो अट्रैक्ट होगा, जिससे क्या मिलेगा, ओ एच एच, अगेन ऑक्सीजन हैज मेड थर्ड बॉन्ड, सो पॉजिटिव चार्ज एंड रिमेनिंग एज इट इज, ओके। एंड देन थर्ड स्टेप इज डीप्रोटोनेशन। प्रोटोनेशन का मतलब एडिशन ऑफ प्रोटॉन, डीप्रोटोनेशन मींस रिमूवल ऑफ प्रोटॉन, डीप्रोटोनेशन टू फॉर्म एन अल्कोहल।
तो अब देखते हैं इसमें क्या हो रहा है। अब देखो था इतना, हाइड्रोजन यहाँ पे था, यहाँ पे OH था, और अब ये जो हाइड्रोजन था ना ये यहाँ से निकल जाएगा। ओके तो H प्लस एज इट इज। अब होगा क्या, बना क्या, हाइड्रोजन और यहाँ पे OH। ओके और H प्लस एज इट इज रिलीज हो जाएगा। अब ये H प्लस फ्री होगा, वो फिर से इस H2O के साथ कंबाइन होगा। देखो फिर से H3O प्लस, फिर से, और कंप्लीट रोटेशन इसका चलता रहेगा। ओके तो ऐसे ही हमें अल्कोहल मिल जाता है।